हेलो दोस्तों, स्वागत है आज का एक नए न्यू व्लॉग में। तो आज हमें कैसी डीसी लगाने जाना है वीआरएफ की साइड पे। हमारी साइड है ये। मोहतशिम भाई टेक्नीशियन हमारे वीआरएफ के टेक्नीशियन है जो बेंगलोर से लाया हमने। तो आज ये घोड़ी भी लेके जाना पड़ रहा है। व्लॉग बनेगा नहीं है तो सोचा अभी बना लूँ। तो चलते हैं, मिलते हैं फिर साइड पे। तो दोस्तों साइड पे पहुंच चुके हैं हम। यहाँ से ऊपर आना है, दूसरे फ्लोर पे है। तो चलते हैं फिर। लिफ्ट भी मना है, हमें पूरा सामान चढ़ाना ही पड़ेगा ऊपर। तो हम ऊपर आ चुके हैं, देख सकते हो आप। हमने बहुत से इंडोर लगा चुके हैं अभी। ये बैंक है, अभिनंदन बैंक। इसका यहाँ पे स्प्लिट है। ये वीआरएफ है पूरा। ये हाई वॉल्स, एक एसिड। अभी देखते हैं हमें कौन से लगाने को बोलते हैं, तो उसके हिसाब से। ये साइड है, यहाँ पे वन वे एसिड लगाने का। ये हमारे मोहतशिम भाई टेक्नीशियन सेंटर निकाल रहे हैं अभी। इसके कनेक्शन भी करने के। ये पाइपिंग ना, जैसे कि देखा आप देख सकते हैं यहाँ पर दुकान टेक्नीशियन जो है फास्टनर। तो भाइयों, ये फास्टनर मारे हमने अभी। इसमें रोटर लगाएंगे। फ्लूट फास्टनर है ये। एक फास्टनर 60 किलो वज़न संभाल सकता। तो अभी टंगाएंगे, दिखाएंगे आपको। यार किए हमने, लगाएंगे इसको। ये देखो एक। वो तो लाइन ही तुमने पिंचिस। भी देखना पड़ता है वो संभालने में। तो भाइयों देख सकते हैं आप, ये रोटर लग चुके हैं हमारे। इस पे हैंग करेंगे हम मशीन। काफ़ी मजबूत होता है। एक खींचने से भी 60 किलो वजन संभालता है एक फासला। ऐसे हमने 4 मारे। 4 तो मारने ही पड़ेगा। मशीन दिखाते हैं आपको, चलिए। भाइयों ये इंडोर है। इसकी ओपनिंग हम पहले बना चुके हैं। इसे ऐसे ही उठा के रखे थे, पैक करके। इसे डबल निकाला गया था, इसलिए ऐसा पैक करके रखे थे। पोजीशन चेंज हुई है। पोजीशन चेंज हुई, पहले कहीं दूसरी जगह लगा हुआ था, यहाँ लगाया। दिखाते हैं लगाने के बाद। तो भाइयों ये देखो इंडोर लग चुका है। अभी इसकी पाइपिंग करेंगे। ग्रिल तो अभी नहीं लगेंगी, अभी पीओपी आएगा कब यहाँ पे।
तो ग्रिल की आपकी वीडियो बाद में देंगे। ऐसा दिखता है ये लगने के बाद। इसके ऊपर ग्रिल आती है तो और भी अच्छा दिखता है। तो इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।